आदमी को ना दर्द तब नहीं होता जब वो पूरा दिन मेहनत करके बाहर से कमा के आता है। एक आदमी को दर्द तब होता है जब वो मेहनत करके तो आ रहा है, लेकिन जो उसके घर के लोग हैं वो उसको दो कौड़ी का भी नहीं समझते। वो जो आदमी होता है ना, वो सिर्फ इज्जत के लिए काम करता है, लोगों की खुशियों के लिए काम करता है, वो अपने परिवार की स्माइल के लिए काम करता है। एंड हम लोग जो हैं, हम लोग सिर्फ और सिर्फ अपने सेल्फिश रीजंस की वजह से उनके साथ होते हैं कि पापा हमारी ख्वाहिशें पूरी करेंगे,